અમદાવાદની ગુફા ખાતે બોન્સાઈન વૃક્ષોનું પ્રદર્શન પ્રકૃતિમાં રહેલા અવલૌકિક વૃક્ષો કે જે જીવનને પ્રેરણા તેમજ નવજીવન આપનાર છે તેવા વૃક્ષોને બોન્સાઈન કલા દ્વારા વામન સ્વરૂપે વિરાટ વૃક્ષના આકારને તૈયાર કરવામાં આવે છે જે ખૂબ જ લોકપ્રિય બન્યો છે જોતા જ ગમી જાય તેવા વડ પીપળના વૃક્ષો બોન્સાઈન સ્વરૂપે અત્યંત આકર્ષક અને આર્ટિસ્ટિક લાગે છે હાલ पॉन्जाइन क्लबों की स्थापना थी मैं चंदा अग्रवाल मन क्लब वडोदरा से हूँ और हम लोगों ने ये एक सोचा कि हम बड़ोदा में तो हमेशा करते हैं इस बार हम अहमदाबाद में करें ऐसा सोच के हमने ये शुरुआत की है और ये शुरुआत बहुत सफल रही है यहाँ से हमको बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है लोग बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं और हमारे हम पहले नाइनटीन एग्जीबिशन ऑलरेडी हम बड़ोदा में कर चुके हैं ये हमारा बीसवा एग्जीबिशन है और इसमें हमने करीब 200 जितने प्लांट एग्जीबिट किए हैं इसमें लोकल प्लांट गोरा सामली वर्ड पीपल सरू इसके अलावा बहुत सारे दूसरे परदेसी प्लांट भी हैं और उनका बहुत अच्छा ग्रोथ और डिजाइनिंग है तो मैं सबसे अनुरोध करती हूँ आप प्लीज़ पधारिए आइए और हमारे प्लांट्स को अप्रिशिएट करिए वो बहुत खुश होंगे वो हमारे प्लांट्स खुश होंगे तो हमको भी बहुत खुशी मिलेगी थैंक यू अहमदाबाद વર્ષો પહેલાં ચીનમાં વર્ષાઋતુ દરમિયાન વારે વારે પૂર આવવાને કારણે જમીનના વૃક્ષોને નાશ થતો તેને બચાવવા જમીનની જગ્યાએ મોટા કુંડામાં ઉગાડવા લાગ્યા તેમના ઘર આંગણાના પ્રાંગણમાં રાખવા લાગ્યા અમુક પ્રકારના પ્લાન્ટ ઘરમાં જ રાખતા આને કારણે મહાકાય વૃક્ષો એ જ આકારમાં ચોક્કસ ઊંચાઈ ધરાવતા વૃક્ષો તૈયાર થવા લાગ્યા

ये विन शॉप्ट है जो कि हवा जब एक तरफ चलती है सी साइड पर तो प्लांट कैसा हो जाता है वैसा हमने डिज़ाइन किया है ये फॉरेस्ट है फॉरेस्ट में कैसे नजदीक रजी, नज़दीक प्लांट होते हैं वैसा फॉरेस्ट दिखाई दे रहा है ये जब प्लांट हम एक कुछ आप जाते हो लंदन में नदी के किनारे कैसे लटकते हुए एक, एक स्पेशल ट्री होता है आप विलो ट्री बोलते हैं उसको ये ऐसे लटकने वाला आ, वीपिंग ट्री बोलते हैं इसको बाकी ये प्रेमना है ये भी फॉरेस्ट गोरा साम्बली का है ये फाइकस का पत्थर के ऊपर लगाया हुआ है जैसे बहुत फिर आप पहाड़ों पर देखते होंगे पत्थर के साथ चिप्टे हुए कैसे प्लांट होते हैं फिर ये दीवार के ऊपर जब हम देखते हैं कभी कभी दीवार पे पीपल अवार्ड निकल आते हैं वो वो स्टाइल है इसको लैंडस्केप बोलते हैं जहाँ पे कहीं भी बहुत सारे प्लांट एक साथ लगे रहते हैं उसको देखते हैं ये भी सरू है ये प्रेमना ये, प्रेमना ये ताइवान का प्लांट है प्रेमना ये गोवा सांबली अपनी लोकल गुजराती गोवा सांबली गुरा में भी दो वैरायटी होती है देखिए ये वेरिकेटेड है और वो प्लेन वाइट है ये एक और इमली का है ये आ, इसको बस बोलते हैं ये अपने लोकल विलेज में प्लांट होता है ये वाला बहुत और ये भी एक हम जंगल दिखाना चाहते हैं मगर सरू का जंगल जो कि आप नारगोल में देख सकते हैं ये नारगोल का इसको क्रिएट किया हुआ है फिर ये जो ब्यूटीफुल लैंडस्केप है घर का बंगलों का बनाया हुआ है जिसमें गार्डन है घर है ट्रीज है वॉल है

મિત્રો સાથે આ આયોજન કર્યું છે આ ક્લબનું વિષ્મું બોન્ઝાઇન પ્રદર્શન છે જેઓ બે ઇન્ટરનેશનલ કન્વેન્શન પણ કરી ચૂક્યા છે આ પ્રદર્શનમાં દેશ વિદેશના બોન્ઝાઇન જોવા મળશે જે વીસ વર્ષથી વધારે ઉંમર ધરાવે છે આ ક્લબના દિનેશ પાટીદાર બોન્ઝાઇનમાં માહિર છે જેઓ સોળ નવેમ્બરે સવારે ફ્રી વર્કશોપ પણ યોજનાર છે તો દર્શક મિત્રો આ હતા અત્યાર સુધીના સમાચાર સમાચારની ખાસ ગતિવિધિ માટે આપની હારતા રહો એસ લાઈવ ન્યૂઝ બુલેટિન નમસ્કાર